छाती में जमा बलगम से अगर आप परेशान हैं तो ये एक घरेलू उपचार आपको इससे निजात दिला देगा। इसके लिए आपको लेनी है 8 से 9 तुलसी के पत्ते। दूसरे नंबर पर आपको 3 से 4 लौंग लेनी है। तीसरे नंबर पर आपको अजवाइन लेनी है 1 चम्मच। चौथे नंबर पर आपको पिंक सॉल्ट यानी काला नमक लेना है। पांचवें नंबर पर आपको 1 चुटकी भर काली मिर्च लेनी है और आप आधी चम्मच मुलट्ठे का पाउडर ले सकते हैं और अदरक का छोटा टुकड़ा मिल जाता है तो उसे लें या फिर आप सौंठ का पाउडर लें। आपको 1 गिलास पानी में या 1.5 गिलास पानी में इसको उबालना है। जब तक ये आधा नहीं रह जाता आप इसको उबालते रहें। उसके बाद आप इसको छान कर गरम गरम पिएं जैसे आप चाय पीते हैं। इससे आपकी छाती में जमा हुआ कफ बलगम बिल्कुल बाहर निकल आता है।